Welcome back, my dear students. I am Barkat Ali Meher, Assistant Professor of Physics from Government Degree College, Chhuri. As you know that these college lectures are being conducted for you on the instructions of our worthy Secretary Education for Colleges, as well as my Regional Director Larkana and my Principal Government Degree College, Chhuri. These lectures are being conducted to provide you the basic right of education as well as to provide education at your doorsteps during these pandemic conditions. And we are very hopeful that you will be getting benefit from these lectures at your homes by staying very safe. So let's start with the new topic, that is the significant figures. This topic is the last topic of the first chapter of the first year physics class. So we are going to learn about the significant figures or significant digits. What will be the outcome of this lecture today? That you will be able to define the significant figures as well as to explain the rules of significant figures, and will be able to apply these laws over the solutions of the problems related to physical quantities. Yes, my dear students, after completing this lecture, you will be able. So, we are starting from this point. In physics, we always talk about a precise value, but not about an accurate value. Why this difference is there? Because during in any measurement, there are always chances of some errors. As you know that error means the difference between the actual value and the measured value. So these types of differences always happen during measuring any value. If we want to exaggerate this, errors are divided into two parts. One are the systematic errors and others are the random errors. Systematic errors happen due to incorrect method or due to malfunctioning of the instruments, and some personal types of errors are there, zero error is there, such and such. And random errors happen due to sudden environmental changes in the laboratory or some other types are there. So due to these errors, our values cannot be 100% accurate. So we always try to make them more and more precise values, but cannot be 100% accurate values. इस बात को समझने के लिए मैं चाहूँगा कि आप एक example से हम आज के lecture को start करें. एग्जाम्पल ये है कि अगर हम कुछ स्टूडेंट्स को, तीन स्टूडेंट्स को सपोज करें कि हमने एक नीडल प्रोवाइड की और हमने उनसे कहा कि यू गो एंड मेजर इट्स लेंथ विद द हेल्प ऑफ मीटर रॉड. जी हाँ, आपने देखी होगी, एक मीटर रॉड होती है जिसपे 100 सेंटीमीटर्स होते हैं और हर सेंटीमीटर के बीच में 10 मिलीमीटर्स होते हैं. तो इस मीटर रॉड की एक लीस्ट काउंट होती है, यानी इस मीटर रॉड में जो सबसे छोटी वैल्यू मेजर करने की सलाहियत है उसको हम कहते हैं 1 मिलीमीटर. 1 मिलीमीटर को आप कह सकते हैं 1/10 सेंटीमीटर. जी हाँ, 0.1 सेंटीमीटर यानी 1 मिलीमीटर तक इस मीटर रॉड में किसी भी लेंथ को मेजर करने की सलाहियत होती है. ठीक है, तो उन्होंने एक मीटर रॉड उठाई लेबोरेटरी से और नीडल के साथ उसको कंपेयर किया. जब नीडल के साथ उसको मीटर रॉड के पैरेलल रखा और उसको देखा कि उसकी जो एंडिंग पॉइंट है और इनिशियल पॉइंट तो 0 सेंटीमीटर से रिलेटेड है, जो एंडिंग पॉइंट है वो कुछ एक स्टूडेंट ने सपोज नोट की कि 2 सेंटीमीटर तो ये नीडल कंप्लीट है लेकिन इसमें कुछ मिलीमीटर्स भी हैं. उसने देखा कि ये तकरीबन 3 मिलीमीटर्स के नियर है तो उसने लिखा 2.3 सेंटीमीटर इज द लेंथ ऑफ दिस नीडल. और दूसरे तालिबे इल्म ने इसी लेंथ को लिखा, उसने 3 को नहीं देखा, थोड़ा तिरछा देखा तो उसको 4 के करीब इसकी एंडिंग पॉइंट नजर आई तो उसने लिखा 2.4 सेंटीमीटर. और तीसरा जो था वो कुछ इस तरह खड़ा हुआ था, उसने वहां से जो देखा तो उसने लिखा 2.5 सेंटीमीटर.
जी हाँ, नीडल सेम ही है लेकिन उसकी जो मेजर्ड वैल्यू तीन स्टूडेंट्स ने निकाली वो सेम नहीं है, वो उसमें डिफरेंस है। अब आप देखेंगे कि कौन से डिजिट में डिफरेंस है, शुरुआती डिजिट में डिफरेंस है या एंडिंग वाले डिजिट में डिफरेंस है। तो आप कहेंगे नो सर, एंडिंग वाले डिजिट में डिफरेंस है। तो ये जो डिफरेंस आ रहा है यानी कि पहले जो वैल्यू एक सब मेजरमेंट्स में कॉमन है इसको हम कहते हैं सर्टेन वैल्यू, सर्टेनली नॉन डिजिट। लेकिन जो ये लास्ट डिजिट है ये सर्टेनली डिजिट नॉन डिजिट नहीं है, ये डाउटफुल डिजिट है, ये अनसर्टेन डिजिट है। तो इस अनसर्टेन डिजिट का मतलब क्या हुआ कि जो ये लास्ट वाला डिजिट है इसमें एक चांस है कि यानी ये 0.1 सेंटीमीटर कम भी हो सकता है और ये 0.1 सेंटीमीटर बड़ा। तो इसकी हम अगर एवरेज निकालें तो ये वैल्यू हमने सिलेक्ट किया, तो ये वैल्यू सिलेक्ट करने के बाद अक्सर हम यू लेबोरेटरीज में लिखते हैं कि 2.4 प्लस माइनस 0.1 यानी इस मेजरमेंट में 0.1 सेंटीमीटर की गलती के चांसेस हैं। या तो ये 0.1 सेंटीमीटर ज्यादा लिखा हुआ है या ये 0.1 सेंटीमीटर कम लिखा हुआ है इस हिसाब से। तो आप कह सकते हैं कि देर आर चांसेस ऑफ एरर। तो इस प्लस माइनस वैल्यू लिखने को हम कहते हैं एब्सोल्यूट एरर, और एब्सोल्यूट एरर उस एरर को कहते हैं जो कि आपने इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया उस इंस्ट्रूमेंट का जो भी लीस्ट काउंट है इतनी एरर तो होने के चांसेस हमेशा रहते हैं। अच्छा, इतनी एरर होने के चांसेस हमेशा एग्जिस्ट करते हैं तो इस एरर को हम कहते हैं एब्सोल्यूट एरर। जी हाँ, तो एब्सोल्यूट एरर अक्सर इस तरह लिखी हुई होती है। हमने पहले कुछ एक प्रॉब्लम में इसको कंसीडर किया था और उसको हल करने का मैंने तरीका भी आपको सिखाया था, मुझे उम्मीद है बच्चों के वो याद होगा। ओके, लेट्स सी कि 0.1 सेंटीमीटर एरर है तो इसको अब आप कहेंगे कि सिग्निफिकेंट फिगर से क्या ताल्लुक। तो इसका ये ताल्लुक है कि जो भी हम मेजर्ड वैल्यू लेते हैं तो वो प्रिसाइज होता है, एक्यूरेट नहीं होता, उसमें कुछ सर्टेनली नॉन डिजिट्स होते हैं और एक अनसर्टेन डिजिट होता है या डाउटफुल डिजिट होता है। तो इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो हम अब थोड़ा डिफाइन करने लगे हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर्स किन नंबर्स को कहते हैं। सिग्निफिकेंट फिगर्स या डिजिट्स आप उन डिजिट्स को कहेंगे कि जो सर्टेनली नॉन डिजिट हो और एक डाउटफुल डिजिट हो, वो इसको और डाउटफुल डिजिट को हम कहते हैं फर्स्ट डाउटफुल डिजिट, क्योंकि इससे आगे जो भी होंगे अगर 0.14 सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर के दसवें हिस्से तक, तो इस मेजर मेयरिंग इंस्ट्रूमेंट मींस मीटर राड में मेयर करने की सलाह है, इसके बाद भी अगर कोई डिजिट्स आप लिखेंगे तो वो सर्टेन नहीं माने जाएंगे, वो अनसर्टेन माने जाएंगे। तो ये फर्स्ट डाउटफुल और फर्स्ट अनसर्टेन डिजिट कहलाता है। तो हम सिग्निफिकेंट फिगर्स की एक डेफिनेशन ये भी लेते हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर्स आर दोस डिजिट्स आर फिगर्स, अगर हम इसकी डेफिनेशन को यहां पढ़ें कि इन एनी मेजरमेंट एक्यूरेटली नॉन डिजिट्स, इन एनी मेजरमेंट एक्यूरेटली नॉन डिजिट्स एंड फर्स्ट डाउटफुल आर अनसर्टेन डिजिट आर कॉल्ड सिग्निफिकेंट फिगर्स। जी हाँ, तो सर्टेनली नॉन डिजिट्स और फर्स्ट डाउटफुल आर अनसर्टेन डिजिट आर कलेक्टिवली नॉन एज द सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो आप कह सकते हैं हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर, देयर आर टू सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर आर टू सिग्निफिकेंट डिजिट्स। और इसको आप कॉमनली इस तरह भी डिफाइन करते हैं आपके असातिज़ा कि सिग्निफिकेंट फिगर्स आर दोज रिलायबल डिजिट्स विच शो कॉन्फिडेंस इन एनी मेजरमेंट। जी हाँ, इस तरह भी आप कह सकते हैं कि दीज आर रिलायबल डिजिट्स विच शो कॉन्फिडेंस इन एनी मेजरमेंट आर नोन एज द सिग्निफिकेंट फिगर्स। अच्छा, तो सिग्निफिकेंट फिगर्स में अब हमने बात की कि वो डिजिट होते हैं जो सर्टेनली नॉन भी होता है, जो लास्ट वन डिजिट होता है जिसको आप फर्स्ट अनसर्टेन डिजिट भी कह रहे हैं, दोनों सेम है। तो इसका मतलब है कि इन दोनों को मिलाकर हम इनकी तादाद को अगर कैलकुलेट करें तो ये सिग्निफिकेंट फिगर्स की तादाद कहलाती है। तो आप कहेंगे कि सिग्निफिकेंट फिगर को पढ़ने से हमें क्या फायदा होगा।
तो ये याद रखिए कि अगर हमने इसी नेजल को मेजर रॉड के साथ मेजर किया है तो आपने देखा कि इसमें 0.1 सेंटीमीटर तक मेजर करने की सलाहियत है क्योंकि इसका लीस्ट काउंट 1 मिलीमीटर है, या आप इसका लीस्ट काउंट कह सकते हैं 0.1 सेंटीमीटर है। यस, तो अगर हम इसी नेजल को वर्नियर कैलेपर के साथ मेजर करें तो उसकी जो लीस्ट काउंट होती है वर्नियर कैलेपर की, तो वर्नियर कैलेपर की सलाहियत सेंटीमीटर के सवे हिस्से तक नापने तक होती है। तो वर्नियर कैलेपर का जो लीस्ट काउंट होता है वो 0.01 सेंटीमीटर कहलाता है, यानी कि 0.1 मिलीमीटर तक होता है, यानी कि सेंटीमीटर के सवे हिस्से तक उसको मेजर करने की सलाहियत होती है। अगर यही लेंथ आप वर्नियर कैलेपर से मेजर करके आएंगे तो आप इसको इस तरह लिखेंगे, क्योंकि वर्नियर कैलेपर में सेंटीमीटर के सवे हिस्से तक मेजर करने की सलाहियत है। चलो वहां सवे हिस्से में आपको कोई नंबर नहीं मिला, कोई डिजिट्स नहीं मिला, कोई फिगर नहीं मिला, तो जीरो तो लिख सकते हैं। ये जीरो लिखने का मतलब ये होता है कि ये मेजरमेंट नाप तोल हमने जो की है वो विद द हेल्प ऑफ वर्नियर कैलेपर की है, और वर्नियर कैलेपर की मदद से आप सवे हिस्से तक नाप सकते हैं। तो सवे हिस्से का भी जिक्र हुआ, तो अब देखिए कोई जो पहले मेजर्ड वैल्यू था उसमें दो सिग्निफिकेंट डिजिट्स थे, अब कितने हो गए? जी हाँ, अब तीन हो गए। तो इसका मतलब हुआ कि किसी भी मेजर्ड वैल्यू में जितने सिग्निफिकेंट फिगर्स डिजिट्स ज्यादा होंगे तो उस मेजर्ड वैल्यू की एक्यूरेसी, अहमियत, कॉन्फिडेंस, रिलायबिलिटी वो भी क्या हो जाएगी? वो भी ज्यादा हो जाएगी। इजंट इट वेरी गुड कि जितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स किसी भी मेजर्ड वैल्यू में ज्यादा, यानी मोर द नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स मोर विल बी द एक्यूरेसी इन दैट मेजर्ड वैल्यू। तो जितने सिग्निफिकेंट फिगर्स ज्यादा होते जाएंगे तो आप कह सकते हैं कि उस मेजर्ड वैल्यू की अहमियत बढ़ती जाएगी। वेरी इंपॉर्टेंट, यस। अगर कोई और नाप हो, सपोज किसी चीज की रेडियस निकाली है हमने वायर की, लेकिन विद द हेल्प ऑफ माइक्रोमीटर स्क्रू गाज, जी हाँ, माइक्रोमीटर स्क्रू गाज की जो लीस्ट काउंट होता है वो सेंटीमीटर के हजारवें हिस्से तक होता है, मिलीमीटर के सवें हिस्से तक होता है। तो माइक्रोमीटर स्क्रू गाज का जो लीस्ट काउंट होता है वो 0.001 सेंटीमीटर होता है। तो इसका मतलब है कि अगर उसके साथ किसी चीज को नापा गया होगा तो उसमें डेसिमल पॉइंट के बाद सेंटीमीटर्स में अगर किसी चीज को मेजर किया हुआ है तो तीन डिजिट्स आएंगे। जब तीन डिजिट्स आएंगे तो आप कहेंगे कि नाउ सिग्निफिकेंट फिगर्स आर 4। अच्छा, 4 का मतलब है कि नाउ एक्यूरेसी हैज बीन इंक्रीज्ड, बट कैन नॉट बी 100% एक्यूरेट, वी कैन से दिस वन इज वेरी प्रिसाइज वैल्यू। सो आई थिंक इस एग्जाम्पल से आप इतना समझ चुके होंगे कि जितने सिग्निफिकेंट फिगर्स ज्यादा होते हैं तो इसका मतलब होता है कि हमने मोर प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट यूज किया हुआ है, और जितना हमने मोर प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट यूज किया हुआ होता है तो उस मेजर्ड वैल्यू की अहमियत, रिलायबिलिटी और उस पर कॉन्फिडेंस वो इंक्रीज हो जाता है। तो हम कहते हैं कि ये बेहतर वैल्यू है, इसमें यकीन कुछ ज्यादा है क्योंकि हमने प्रिसाइज मेजर इंस्ट्रूमेंट यूज किया हुआ है। आप कहेंगे प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट मोर किसको कहते हैं? जिसका लीस्ट काउंट जितना कम हो। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट रिलेटेड टू यूएस एक्सपेरिमेंट इज दिस, जितना लीस्ट काउंट छोटा होता जाएगा तो उसी मेजर्ड वैल्यू में एक्यूरेसी, रिलायबिलिटी, कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता जाएगा, तो उसी हिसाब से सिग्निफिकेंट फिगर्स की तादाद भी इंक्रीज होती जाएगी। यस माय डियर स्टूडेंट्स, तो अभी आपने डिफाइन करना सीख लिया होगा कि हाउ कैन वी डिफाइन द सिग्निफिकेंट फिगर्स। मैं रिपीट कर देता हूं, इन एनी मेजरमेंट द सर्टेनली नोन डिजिट्स एंड फर्स्ट डाउटफुल आर अनसर्टेन डिजिट आर नोन एज सिग्निफिकेंट फिगर्स, या आप कह सकते हैं दोज डिजिट्स विच शो कॉन्फिडेंस इन एनी मेजरमेंट दीज आर रिलायबल डिजिट्स आर नोन एज द सिग्निफिकेंट फिगर्स।
और तीसरी बात आपने ये भी देखी कि जितनी लीस्ट काउंट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की कम होगी तो उतनी मेजर्ड वैल्यू में एक्यूरेसी ज्यादा होगी, और एक्यूरेसी ज्यादा हो रही थी तो आपने नोट किया होगा कि सिग्निफिकेंट फिगर्स की तादाद भी बढ़ रही थी। तो जितनी सिग्निफिकेंट फिगर्स की तादाद ज्यादा तो आप कह सकते हैं कि वो मेजर्ड वैल्यू रिलायबल होगा और उसकी एक्यूरेसी भी ज्यादा होगी। इट मीन्स मोर द नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स, ये बात आप नोट कर लें, मैं स्लोली बता रहा हूं कि मोर द नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स मोर विल बी द एक्यूरेसी ऑफ दैट मेजर्ड वैल्यू। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो हम किस तरह से मालूम करते हैं कि इस नंबर में कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं? तो इसके लिए हमारे पास कुछ मॉडरेट रूल्स हैं बेहतर रिजल्ट हासिल करने के लिए। तो वो रूल्स कौन से हैं, तो वो पढ़ने जा रहे हैं। रूल्स को हमने नाम दिया है रूल्स ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स, एंड दीज रूल्स आर एक्चुअली यूज फॉर द मॉडरेट रिजल्ट, बेहतर रिजल्ट के सिग्निफिकेंट फिगर्स ज्यादा हैं तो एक्यूरेसी भी ज्यादा होगी। तो इस तरह से यानी इंस्ट्रूमेंट की हम बात ना भी करें तो भी हम अंदाजा कर सकते हैं कि ये रिजल्ट एक्यूरेट वन है एज कंपेयर टू दैट वन, और दिस वन इज मोर एक्यूरेट वन देन दैट वन। जी हाँ, उन रूल्स में फर्स्ट रूल कौन सा है? वेरी सिंपल इंपॉर्टेंट रूल। रूल्स को आप याद करते जाइए, ये रूल्स आपको हेल्प करेंगे इन ऑल प्रॉब्लम्स। तो फर्स्ट प्रॉब्लम, फर्स्ट रूल है ऑल नॉन जीरो डिजिट्स आर सिग्निफिकेंट फिगर्स। जी हाँ, जो भी नॉन जीरो डिजिट्स हो किसी भी नंबर में दे आर सिग्निफिकेंट फिगर्स। यू नो दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ डिजिट्स, वन इज द जीरो एंड अदर आर द नॉन जीरो। कौन से नॉन जीरो हैं? फ्रॉम 1 to 9 दे आर नॉन जीरो एंड जीरो इज द जीरो। सो इट मींस ऑल नॉन जीरो डिजिट्स किसी भी मेजर्ड वैल्यू में लिखे हो दे आर कंसिडर्ड एज सिग्निफिकेंट डिजिट्स। जिस तरह मैं बात करूं 22.346 मैंने लिखा तो ये एक मेजर्ड वैल्यू है। अगर आपसे पूछा जा रहा है कि हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर, इट मींस यू हैव टू से 5, बिकॉज ऑल नॉन जीरो डिजिट्स आर देयर, सो वी कैन से 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर। सो ऑल नॉन जीरो डिजिट्स, मैं किसी भी बात करूं, सपोज ये 4, 5.319 की बात करूं या 6 और बढ़ा दूं, तो फिर आप कहेंगे नाउ देयर आर 6 सिग्निफिकेंट डिजिट्स बिकॉज ऑल आर द नॉन जीरो डिजिट्स। सो नो कंफ्यूजन इन दैट रूल, वेरी सिंपल। कम टू द सेकेंड रूल। सेकेंड रूल भी वेरी क्लियर और सिंपल है। जीरोस बिटवीन द नॉन जीरो डिजिट्स आर सिग्निफिकेंट फिगर्स। Zeros between the non-zero significant figures are also known as the captive zeros. Captive zeros कौन से होते हैं जो कि non-zero digits के between में आ जाएं? तो वो captive zeros भी कहलाते हैं। तो ये भी significant होते हैं। For example, अगर मैं बात करूं कि 403.109, तो अगर आपसे पूछा जाए कि how many significant figures are there, तो आप अभी जान चुके हैं। You can say 6 significant figures are there again because these are non-zero digits and these zeros are captive zeros, means these zeros are lying between the non-zero digits, so they are also significant figures. So hence there are 6 only significant figures. I hope you are enjoying. These rules are very simple. लेकिन जहां पे कॉम्प्लेक्सिटी आएगी तो हम स्लो हो जाएंगे। ठीक है बाजू, थर्ड रूल की बात करते हैं। लीडिंग जीरोस, नॉट कैपिटल जीरोस, बट हम बात करें लीडिंग जीरोस। कौन से लीडिंग जीरोस? जिनको हम कहते हैं लीडिंग जीरोस आर नॉन सिग्निफिकेंट। लीडिंग जीरोस आप इस तरह अगर मैं लिखूं तो आप देख रहे हैं कि 4 and 2 तो नॉन जीरो डिजिट्स हैं, लेकिन दो जीरोस ऐसे बढ़ाए हुए हैं और ये लीडिंग जीरोस हैं और इनकी कोई अहमियत नहीं है। इनको आप कह सकते हैं कि देर आर 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स ओनली। या मैं इस तरह बात करूं कि ये नंबर ग्रेटर देन 1 था, अगर मैं ये बात करूं कि दिस नंबर इज लेस देन 1, तो अगेन दिस जीरो इज एक्चुअली लीडिंग जीरो। This zero is leading zero, so this is only locating the position of decimal point, so this zero is not significant figure. अगर मैं इसको और बढ़ा दूं, ये जितने भी zeros बढ़ा दूं, लेकिन आप कहेंगे कि these are leading zeros,
in a number less than 1, so they are not significant figures. So how many significant figures are there in this number? Then you will say only 3 significant figures are there, sir. Very clear? Clear? Simple rule? ये तीनों rules very clear और simple हैं. तो आपने देखा कि पहले वाले तीनों rules very clear and simple one थे. जी हाँ, सबको आ गए. Fourth rule, little bit confusion is there. We can say it is ambiguous. So little bit ambiguity is there. So इस confusion को समझने के लिए मैं थोड़ा slow हो रहा हूँ. आप तवज्जो से सुनिए. Fourth rule says that zeros locating the position of a decimal point in a number less than or greater than 1 may or may not be significant. जब may और may not की बात आ गई तो it means confusion is there. या आप केमिस्ट्री में इसी रूल को इस तरह पढ़ते हैं कि zeros locating the position of a decimal point in a number less than 1 or greater than 1 are not necessarily significant. तो ये जब not necessarily की बात आ गई तो it means again confusion is there. तो इस रूल को थोड़ा समझने के लिए मैं स्लो हो रहा हूं. इन चीजों को समझिए. तो कौन से जीरोस होते हैं जो पोजीशन को मेयरली डिफाइन करते हैं, तो उनकी अहमियत नहीं होती. लेकिन कुछ जीरोस उस मेजर्ड वैल्यू में इंपॉर्टेंट होते हैं, उनकी अहमियत होती है. वो किस हिसाब से होती है? अभी मैंने आपको पहले समझाया था कि उस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की लीस्ट काउंट के पे डिपेंडेंस ही होती है. जितना लीस्ट काउंट कम होता जाएगा तो सिग्निफिकेंट फिगर्स की तादाद बढ़नी चाहिए. एक पॉइंट वहां मैंने आपको बताया था, वो पॉइंट अभी आपको इसको समझने में हेल्प करेगा. बी अटेंटिव. तो अगर हम दो नंबर की बात करते हैं कि अगर हम एक नंबर की बात करते हैं कि जो ग्रेटर देन वन हो, और दूसरे उस नंबर की बात करते हैं, उस पार्ट की बात करते हैं जो लेस देन वन हो. लेस देन वन वाले पार्ट को आप फ्रैक्शनल पार्ट कहते हैं, और जो ग्रेटर देन वन नंबर हो उसको आप होल नंबर कहते हैं, आप उसको एन इंटीजर कहते हैं. अगर वो कोई भी पूरा इंटीजर हो या वो फ्रैक्शन हो, तो फिर यहां दो बातें होती. जी हाँ, अगर नंबर में इंटीजर पार्ट है और फ्रैक्शनल पार्ट है तो इसको देखें. अगर इंटीजर्स को होल नंबर की बात हो रही है तो इसको समझिए कि आपकी किताब में एक मिसाल दी हुई है कि अ फोर्स ऑफ वेट ऑफ अ ट्रक इज 2500 न्यूटन. सो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर. अब इस जगह आपसे पूछा जाए तो लिटिल बिट कंफ्यूजन इज हियर, एम्बिग्युटी इज हियर. Yes, आप क्या आंसर देंगे कि 2500 न्यूटन में कितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, फिगर्स हैं? जी हाँ, मैं यूजुअली समझ रहा हूं कि आप कहेंगे दो. लेकिन अगर आप ए लेवल ओ लेवल की भी बात करें, वहां भी ये रूल्स दिए हुए हैं, वो भी इंटरनेशनल रूल्स को रिप्रेजेंट करते हैं और हम भी, तो ये एक अजीब कंफ्यूजन है. तो यहां आप कह सकते हैं 2 to 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर. जी हाँ, इस नंबर में 2 से लेकर 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स हो सकते हैं. तो ये क्लियर नहीं है कि आपने 2 कह दिया कि ये हर्फ आखिर हो गया. नहीं, इसमें एम्बिग्युटी है होल नंबर वाले पार्ट में, इसको थोड़ा समझना चाहिए. तो जब ये होल नंबर में कोई भी नंबर दिया हुआ हो तो आप जल्दी आंसर ऐसे नहीं दे सकते. या तो आप देखेंगे कि उसमें दिया हुआ होगा कि उसकी मेजरिंग कैपेसिटी क्या है इंस्ट्रूमेंट की. अगर के इसमें बात की गई हो कि जिस चीज से नापा गया है उसमें मेजरिंग कैपेसिटी है 100, ये है, इसको आप यूनिट कहते हैं, इसको 1/10 कहते हैं, इसको 100 कहते हैं, इस पार्ट को आप 1000 पार्ट कहते हैं, इसको आप मानते हैं. अच्छा, ये अगर 100 न्यूटन तक उस स्केल में मेजरिंग करने की एबिलिटी है, तो फिर आप कह सकते हैं कि देर आर ओनली 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स. फिर ये 0 सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होंगे. तो इसमें अब जब मैं बात कर रहा हूं कि ओनली 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स, तो ये तब होगा जब 100 न्यूटन तक मेजर करने की एबिलिटी हो. तब आप इस नंबर को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में इस तरह लिख सकते हैं, तो आप 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स शो करेंगे.
जी हाँ, अब दो सिग्निफिकेंट फिगर है, लेकिन अगर ये मैं रूल आपको जो बता रहा हूँ ये कंडीशनल है कि अगर मेंशन हो कि 100 न्यूटन तक मेजर करने की एबिलिटी उस स्केल में थी, तो अब इस वेट में कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, तो आप कहेंगे दो। अगर आपसे कहा जाए कि नहीं 10th तक, यानी कि 10 न्यूटन तक मेजर करने की एबिलिटी है, तो आप कहेंगे लीस्ट काउंट अब कम हो गया, 100 न्यूटन में से 10 न्यूटन हो गया। अब मैंने समझाया था आपको क्लियरली कि जितना लीस्ट काउंट कम होगा तो उतनी एक्यूरेसी ज्यादा होगी और सिग्निफिकेंट फिगर्स भी बढ़ने चाहिए, समझ गए। तो अब देखें कि अब अगर 10 न्यूटन की बात है, 100 न्यूटन की बात थी, ये सही है, 10 न्यूटन तक की बात है, तो आप इसको इस तरह लिखेंगे। इस तरह लिखने का मतलब है हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर, बिकॉज यू नो दैट एवरी नंबर, ये कॉमन फॉर्म में है, ये साइंटिफिक फॉर्म में है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में है। तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में जब भी कोई नंबर लिखते हैं तो इस मल्टीप्लीकेशन से पहले वाले पार्ट को आप कोएफिशिएंट कहते हैं, ये 10 तो बेस होता है, ये 3 एक पावर होती है। तो आपको यकीन होता है कि जो भी डिजिट्स कोएफिशिएंट वाले पार्ट में होते हैं वो सारे के सारे सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं। तो यहाँ 2 थे, अब कितने हैं, 3 हो गए। तो सिग्निफिकेंट फिगर क्यों बढ़ गए, क्योंकि हमारा लीस्ट काउंट कम हो गया। लीस्ट काउंट कम होने से एक्यूरेसी क्या होती है, बढ़ती है। एक्यूरेसी बढ़ने से क्या होता है, नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स ज्यादा लिखने चाहिए, जिद ज्यादा हो गए तो एक्यूरेसी बढ़ गई। अगर कहा जाए कि उस मैरिंग स्केल की कैपेसिटी 1 न्यूटन तक भी है, 1 न्यूटन तक है, तो आप कह सकते हैं कि अब चारों सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो आप इसको इस तरह लिखेंगे, यहां पॉइंट देकर ये लिखेंगे, ये इस तरह लिखेंगे। तो इसका मतलब है कि हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर नाउ, 4। तो यहां कंफ्यूजन थी कि 2500 न्यूटन में कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, तो करेक्ट आंसर अगर ये ऑप्शंस में लिखा हो कि 2 to 4, तो ये बेहतर आंसर है एज कंपेयर टू 2 वाले से, क्योंकि कंफ्यूजन है। अगर वो हमें बताते कि मैरिंग इंस्ट्रूमेंट की कैपेसिटी क्या है, लीस्ट काउंट क्या है, तो हम क्लियरली बता सकते थे कि 4 है, 10 तक बताते 3 है, 100 न्यूटन तक बताते हैं तो 2 है। अगर नहीं बताते तो फिर आप कहते हैं कि ओनली 2, या अगर 2 नहीं लिखा हुआ तो ये अगर लिखा हुआ है 2 to 4, दैट्स वेरी क्लियर वन, तो आप इसको कह सकते हैं। तो आप इसको 25 को इस तरह भी लिखते हैं, इस तरह अगर लिखने से कोएफिशिएंट में कितने डिजिट्स आ गए, 2 डिजिट्स आ गए, तो आप 2 कहते हैं। तो इसका मतलब हो गया कि 2 से 4 तक हो सकते हैं, 2 तो है ही है क्योंकि बोथ आर नॉन जीरो डिजिट्स, ये 0 डिजिट्स सिग्निफिकेंट नहीं कहलाएंगे, लेकिन तब नहीं कहलाएंगे जब तक हमें किसी लिस्ट काउंट की बात नहीं बताई गई। लेकिन लीस्ट काउंट की बात बताने से इसमें 2 से लेकर 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स होने के पॉसिबिलिटी है। पॉसिबिलिटी को मैंने यहां एक्सप्लेन किया कि जितना लीस्ट काउंट कम होता जाएगा तो एक्यूरेसी बढ़ेगी, सिग्निफिकेंट फिगर्स ज्यादा बढ़ेंगे। तो इसमें ये क्लियर आंसर अगर लिखा हुआ है तो 2 to 4 इज वेरी करेक्ट आंसर। अच्छा, ये तो था इंटीजर पार्ट में। अगर इसी तरह मैं दूसरी मिसाल दूं, 7000, तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट फिगर्स आर देयर नाउ। अभी आप समझ गए होंगे कि फिर आप कह सकते हैं 1 to 4 तक, ये 1 सिग्निफिकेंट फिगर है और ये जीरोस अभी सिग्निफिकेंट नहीं भी हो सकते हैं, मे और मे नॉट बी की कंडीशन में है, तो आप कहेंगे कि 1 से लेकर 4 तक। अगर ये क्लियरली इस तरह लिखा हुआ हो, यानी कि एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा हुआ हो, साइंटिफिक नोटेशन में लिखा हुआ हो, तो फिर आप कहेंगे देयर इज ओनली 1 सिग्निफिकेंट फिगर, क्योंकि एक्सपोनेंशियल लिखने के बाद फिर कोई कंफ्यूजन नहीं रहती। हाँ, अगर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में नहीं लिखा हुआ, कॉमन नोटेशन में कोई नंबर दिया हुआ है, तो देन एम्बिग्युइटी इज देयर, लिटिल बिट कंफ्यूजन इज देयर, सो आप 1 से 4 तक कह सकते हैं। तो अगर ये 1 से 4 तक ऑप्शन है तो दैट इज करेक्ट वन। तो अगर आप आई थिंक के समझ गए होंगे कि लीस्ट काउंट की बात हुई है, तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो अब आप कहेंगे कि इसकी सेकंड पार्ट की क्या बात थी, कि लेस देन 1 के, ये तो ग्रेटर देन 1 की बात हो गई, तो उसको हम कहते हैं
कि फ्रैक्शनल पार्ट वो था इंटीजर, अगर किसी भी पार्ट का फ्रैक्शन यानी किसी भी नंबर में फ्रैक्शनल पॉइंट यानी डेसिमल पॉइंट के बाद वाले डिजिट्स भी दिए हुए हैं, सपोज के लिखा हुआ हो के 2.500, तो अभी आपको कोई शक की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। जी हाँ, ये जो फ्रैक्शनल पार्ट है, फ्रैक्शनल पार्ट में ये जो भी ट्रेलिंग जीरोज हैं, इसको आप ट्रेलिंग जीरोज भी कहते हैं, इनको आप फाइनल जीरोज आफ्टर द राइट साइड ऑफ डेसिमल पॉइंट भी कहते हैं। तो ये भी एक रूल्स आप अक्सर सुनते रहते हैं कि ट्रेलिंग जीरोज फाइनल जीरोज एट द राइट साइड ऑफ डेसिमल पॉइंट आर आल्सो सिग्निफिकेंट। जी हाँ, अगर डेसिमल पॉइंट के बाद वाला इट मींस फ्रैक्शनल पार्ट में जो भी जीरो आ जाते हैं तो वो सिग्निफिकेंट होते हैं। ये क्लियर रूल है, ये थोड़ा एम्बिगस है, यानी एक ही रूल में दो पार्ट हो गए, एक इंटीजर से रिलेटेड है, दूसरा फ्रैक्शनल पार्ट से रिलेटेड है। तो फ्रैक्शनल पार्ट वाले जीरोस तो क्लियरली सिग्निफिकेंट होते हैं क्योंकि ये ट्रेलिंग जीरोस हैं, फाइनल जीरोस एट द राइट साइड ऑफ डेसिमल पॉइंट हैं, लेकिन ये जीरोस थोड़े कंफ्यूज वाले हैं, तो इसको इस वजह से नॉट नेसेसरली आर मे नॉट की बात होती है। तो आई थिंक मैं थोड़ा रुका, इसको ज्यादा एक्सप्लेन किया मैंने कि इस रूल को भी आप समझ जाएं तो इंशाल्लाह आपको कहीं तकलीफ नहीं होगी। तो आगे हम बात करेंगे सिग्निफिकेंट फिगर्स पढ़ने के बाद हमें आना चाहिए वॉचेस राउंडिंग ऑफ डेटा, कि ये राउंड ऑफ क्यों करते हैं इसको समझें। Yes, my dear students, तो आपने पढ़ा कि which are the famous rules of the significant figures, तीन very clear थे, fourth one little bit ambiguous था, तो उसको हमने समझा कि अगर whole number है तो वो zero significant नहीं भी हो सकते और हो भी सकते हैं। कब हो सकते हैं? जब हमें least count की बात हो scale की, तब, वरना वो zero count नहीं होते। अच्छा, फिर हमने पढ़ा कि अगर फ्रैक्शनल पार्ट है तो फाइनल जीरो सिग्निफिकेंट होते हैं, वो हमेशा ट्रेलिंग जीरोस कहलाते हैं एंड दे आर ऑलवेज सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो इस रूल को क्लियर करने के बाद आगे बढ़ते हैं कि ये रूल्स कहां पर अप्लाई होते हैं। कहां पर अप्लाई होने के लिए फिर हमें समझना पड़ता है, लास्ट वन पॉइंट ऑफ दिस चैप्टर इज राउंडिंग ऑफ डेटा। जी हाँ, राउंडिंग ऑफ डेटा का क्या मतलब है इसको मैं बाद में बताता हूं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं पहले एक इंग्लिश प्रोवर्ब। एक प्रोवर्ब आपने सुनी होगी कि कहा जाता है कि अ चेन इज ओनली एज स्ट्रॉन्ग एज इट्स वीकेस्ट लिंक। जी हाँ, कोई भी जंजीर उतनी पायदार मजबूत होती है जितनी कि इसकी कमजोर कड़ी मजबूत है। जी हाँ, उसकी मजबूत कड़ियों को नहीं देखा जाता, उस जंजीर की कमजोर कड़ी जितना यकीन किया जाता है उस जंजीर पर। जी हाँ, अगर सारी नॉट्स उसकी जो है लिंक्स हैं वो स्ट्रांग हो, लेकिन एक कड़ी जो है, एक जो लिंक है वो वेरी वीकर हो, वीकेस्ट हो, तो आप इस पूरी जंजीर पर कितना भरोसा कर सकते हैं। जी हाँ, स्ट्रांग लिंक जितना नहीं, वो इस वीकेस्ट लिंक जितना भरोसा कर सकते हैं, उतना इस जंजीर पर बोझ डाल सकते हैं जितना इस वीकेस्ट लिंक में उस बोझ को सहने की सलाहियत हो। ऐसा होता है तभी ये प्रोवर्ब बनी है। तो यही प्रोवर्ब आप कहेंगे कि फिजिक्स में सर कैसे अप्लाई होगी? जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह अप्लाई होती है हमारी कैलकुलेशंस में, जिस तरह हमने देखा कि इस जंजीर पर इतना भरोसा किया जाता है। तो आपको किसी भी प्रॉब्लम में कोई भी डेटा गिवन हो कि सपोज एक नंबर ऐसा है जिसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर हैं, इसमें तीन है, ये चार है, तो आप इस पर कितना भरोसा करेंगे? यहाँ पे दो है, यहाँ तीन है, तो इन पर कितना भरोसा करेंगे? जी हाँ, जितना लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स जिस डेटा में हो, आप इस पूरी कैलकुलेशन पर उतना ही भरोसा कर सकते हैं। जिस तरह वहां कमजोर कड़ी देखी जाती है, तो हमारे यहाँ कैलकुलेशंस में, रीडिंग्स में, वो रीडिंग, वो डेटा देखी जाती है जिसमें लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हो, हमें फाइनल आंसर में भी उतने ही सिग्निफिकेंट फिगर्स बताने होते हैं जितने के लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं। तो उसी प्रोवर्ब को फिजिक्स में इस तरह पढ़ा जाता है, सिमिलरली अ रीडिंग इज ओनली एज एक्यूरेट एज इट्स लीस्ट एक्यूरेट रीडिंग।
कोई भी रीडिंग इतनी मजबूत, इतनी सही कहलाएगी, इतनी एक्यूरेट कहलाएगी जितनी कि उसके लीस्ट एक्यूरेट रीडिंग है। जी हाँ, इसमें लीस्ट एक्यूरेट ये है, तो आप इतना भरोसा इस पर कर सकते हैं। तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हाँ मोर एक्यूरेट है, लेकिन इतना भरोसा आप फाइनल आंसर पर नहीं कर सकते। और इस प्रोवर्ब के हवाले से साइंस में भी ऐसा होता है, मेजरमेंट में ये बात है कि आप इस पर इतना भरोसा नहीं कर सकते। हाँ, इस इतना कर सकते हैं जितना लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो अभी इस प्रोवर्ब के बताने से क्या हुआ कि आपको पता चल गया कि जब भी हम प्रॉब्लम्स में कैलकुलेशन करते हैं तो वहां पे हमें नंबर्स को राउंड ऑफ भी करना पड़ता है। राउंड ऑफ करने का मतलब है उस नंबर को रिड्यूस करना पड़ता है। किसमें रिड्यूस करना पड़ता है? इनटू लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स, यानी कि उस कैलकुलेशन में जितनी भी लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट वाली रीडिंग हो उतनी सिग्निफिकेंट फिगर्स हमें फाइनली बताने होते हैं, ज्यादा नहीं बताने होते। तो इसके लिए कौन सा प्रोसेस हम सरंजाम देते हैं? राउंडिंग ऑफ डेटा। तो राउंडिंग ऑफ डेटा क्या हुआ? टू रिड्यूस अ नंबर इनटू अ रिक्वायर्ड नंबर ऑफ डिजिट्स। जी हाँ, राउंड ऑफ की मतलब ही है टू रिड्यूस, कम करना। तो आप इसको इस मिसाल की मदद से समझिए कि राउंडिंग ऑफ की डेटा कब जरूरत पड़ती है और इसके कौन से रूल्स हैं। तो ये सिग्निफिकेंट फिगर्स के ही रूल्स कहलाते हैं। तो जब भी आप प्रॉब्लम करते हैं तो ऑन द बेसिस ऑफ रूल्स ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हल करते हैं। तो इनको जरा जरूर समझिए। यहाँ मैंने दो एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। एक एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं कि सब्ट्रैक्शन और एडिशन की बात हो रही है, दूसरी में मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन की बात होती है। तो सब्ट्रैक्शन और एडिशन में एक अलग रूल है, उसमें यह देखा जाता है जब भी कितने भी नंबर आप एड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो फाइनल आंसर में आपको कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स बचाने होते हैं। तो ये एक रूल याद रख लीजिए कि डेसिमल पॉइंट के बाद जितने भी सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं आपको फाइनल आंसर में उतने ही डेसिमल पॉइंट के बाद सिग्निफिकेंट फिगर्स बचाने या रखने होते हैं और बकाया डिजिट्स को आपने राउंड ऑफ करना होता है। जी हाँ, तो इसको जरा समझिए। 2.1 को अगर हम इससे ऐड करें तो आप समझ जाएंगे कि ये 1 और ये 2, 1 ये 3 हो गया, ये पॉइंट उसी जगह रहेगा। 3, 2 ये 5 हो गया। अब इसमें से ये चीज माइनस करनी है तो आप इस तरह माइनस करते हैं, इस तरह सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये 10 हो गया, ये 4 ये माइनस हो जाएगा, 6 ये 1 तो नहीं रहा, 0 हो गया, ये 10 हो गया। और अच्छा, तो ये आप इसको 0 ही कह सकते हैं क्योंकि 1 यहाँ चला गया था। अच्छा, ये 3 है, ये 2 है, तो आप कह सकते हैं कि ये सब्ट्रैक्ट हो गया, 1 हो गया। ये डेसिमल पॉइंट उसी जगह लिखते हैं, ये आप माइनस कर लीजिए, ये हो गया आपका 4। तो अब देखिए कि ये जो फाइनल आंसर इसका आया ये 4.106 है। इज दिस करेक्ट आंसर? तो आप कहेंगे नहीं, ये अभी तक करेक्ट नहीं है। कौन से रूल्स के मुताबिक करेक्ट नहीं है? तो आप कहेंगे अकॉर्डिंग टू द रूल्स ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स ये करेक्ट नहीं है। क्यों करेक्ट नहीं है? क्योंकि इस डेटा में हमें लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स आफ्टर डेसिमल पॉइंट 1 था, यहाँ 2 थे, यहाँ 3 थे, अब यहाँ पे 3 आ गए, तो ये गलत है। तो हमें इस प्रोवर्ब की मदद से आप कहेंगे उतना भरोसा करना चाहिए जितना लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हो। तो यहाँ 1 है तो आपको भी 1 ही बचाना चाहिए। तो आप कहेंगे कि इस नंबर को जरूर हमने राउंड ऑफ करना है। तो राउंड ऑफ करने के मैं रूल्स आपको बाद में बता रहा हूं, लेकिन अभी थोड़ा आपको पता है कि अगर जिस नंबर को आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो उसको देखेंगे। इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप इज ग्रेटर देन 5 है या लेस देन 5 है या 5 है, ये तीन चीजें देखते हैं। अगर ये लेस देन 0 5 है, जी हाँ 0 इज लेस देन 5 है, देन सिंपली ड्रॉप इट, इसको ड्रॉप कर दें और इसको लिख लें 4.1। तो ये अब करेक्ट आंसर है। अब आपकी कैलकुलेशन ज्यादा बेहतर हो गई, वहां गलत थी। तो इसी तरह अगर आप कहेंगे कि इस मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन की बात हो, तो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में आपने देखना होता है कि टोटल
लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स को कितनी है, उसमें आप डेसिमल सब्ट्रैक्शन और एडिशन में डेसिमल के बाद वाले सिग्निफिकेंट फिगर्स को जहन में रखते हैं, लेकिन जब भी मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन की बात हो तो आप टोटल लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स को याद रखेंगे, आंसर में उतने ही आपको रखने हैं। लेट्स सी, अगर 2 को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 8 हो जाएगा, 2 1 2 हो जाएगा, 2 3 6 आएगा, तो आप 6.28 कहेंगे। तो अब यहाँ पे दो सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं लिस्ट में, लिस्ट यहाँ पे 3 आ गए तो ये गलत है, इसको फिर राउंड ऑफ करना पड़ेगा। तो राउंड ऑफ करने के लिए देखना पड़ेगा कि कौन से डिजिट को आपने ड्रॉप करना है, तो आप कहेंगे हमें 2 बचाने हैं, 2 को रखना है, तीसरा डिजिट जो 8 है इसको हमने राउंड ऑफ करना है। तो ये आप देखेंगे कि ये लेस देन 0 है, लेस देन 5 है, ग्रेटर देन 5 है या खुद 5 है, तो आप देख रहे हैं ग्रेटर देन 5 है। जब भी ग्रेटर देन 5 हो देन यू हैव टू ऐड 1 इनटू द रिटेन्ड डिजिट। जी हाँ, तो आप इसको लिख सकते हैं 6.3 इज द करेक्ट आंसर। तो पहला आपने राउंडिंग ऑफ डेटा की अब याद कर ली होगी कि डेफिनेशन क्या है। राउंड ऑफ मींस टू रिड्यूस अ नंबर इनटू रिक्वायर्ड नंबर ऑफ डिजिट्स, यही डेफिनेशन है। फिर आप कहेंगे कि इस कहां पर अप्लाई होता है, तो फिर आप ये याद रखेंगे कि इन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन यू हैव टू सी द लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स आफ्टर डेसिमल पॉइंट। मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में आपने देखने होते टोटल लीस्ट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स प्रेजेंट इन अ डेटा, तो आपने आंसर में उतने ही बचाने। अच्छा, बचाने हैं तो फिर आप कहेंगे राउंड ऑफ कर रहे हैं, राउंड ऑफ कर रहे हैं तो कौन से रूल हैं? तो रूल्स की अगर बात हो रही है तो 2 रूल्स तो आप सीख चुके, तो अब मैं फाइनल रूल बताने चाह रहा हूं। सर पहला रूल हमने क्या सीखा भाई? आपने अभी सीखा कि इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप इज लेस देन 5 है तो देन सिंपली ड्रॉप इट बकाया लिख ले। दूसरा रूल आपने ये देखा कि अगर वो जो भी डिजिट हो, डिजिट टू बी ड्रॉप इज ग्रेटर देन 5 हो देन यू हैव टू ऐड 1 इनटू द रिटेन डिजिट। रिटेन डिजिट यहाँ पे 2 था, 3 हो गया, 4 होता तो 5 हो जाता, 6 होता तो 7 हो जाता, यानी कि लेस देन 5 हो तो सिंपली ड्रॉप कर देते हैं आप। अगर ग्रेटर देन 5 डिजिट आ जाता है ड्रॉप वाली जगह के तो यू हैव टू ऐड 1 इन व्हाट, इन रिटेन डिजिट। ये दूसरा रूल है। फाइनली मैं आप सबसे कहूंगा कि इस रूल पर थोड़ी फिर तवज्जो आपकी चाहिए। थर्ड रूल हमें क्या बताता है? थर्ड रूल है कि इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप इज 5, एग्जांपल कोई नंबर आप बताएं मुझे, 4.25310 कुछ भी लिखा हुआ है सपोज, ठीक है कोई भी नंबर, लेकिन अगेन इस गिवन नंबर में आपको जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं वो 2 है, 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स को बचाना है सपोज, तो आपको जिस डिजिट को ड्रॉप करना है उसको देखना पड़ेगा। तो जिस डिजिट को हमें ड्रॉप करना है तो अगर उस जगह पर 5 आ चुका है तब आपको थर्ड रूल को माइंड में रखना है। थर्ड रूल के फिर 2 पार्ट हैं, तभी मैंने कहा कि 20 लोग इसको समझिए, अक्सर तुलबा इसमें गलती करते हैं, सो बी अटेंटिव। तो एक पार्ट कहता है कि इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप्ड इज 5 बट नॉट फॉलोड बाय 0, बी क्लियर, मैं इसको क्लियरली बता रहा हूं, इसमें आप कंफ्यूज रहते हैं। इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप्ड इज 5 बट नॉट फॉलोड बाय 0, यानी उस 5 के बाद 0 ना हो, यहां पे देखिए कोई 0 नहीं है, कोई भी नॉन जीरो डिजिट है, जब भी कोई 0 ना हो इट मींस नॉन जीरो डिजिट हो, देन यू हैव टू ऐड इन 1 इनटू द रिटेन डिजिट। फिर आपने यहां पर जो भी रिटेन डिजिट होता है इधर इवन हो या ऑड हो, इस चक्कर में नहीं पड़ना फर्स्ट रूल के मुताबिक, तो जो भी यहां पे इवन हो या ऑड हो इसमें एक इंक्रीज करना है। दिस इज द इंटरनेशनल रूल ऑफ द सिग्निफिकेंट राउंडिंग ऑफ डेटा।
फाइनल पॉइंट जो आपकी टेक्स्ट बुक में यही है. सो बी क्लियर, इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप्ड इज 5 बट फॉलोड बाय नॉन जीरो डिजिट, देन यू हैव टू एड 1, एड 1 इन टू द रिटेन डिजिट. तो अब ये 2 था तो अब ये हो जाएगा 3. सो दिस आंसर इज करेक्ट. तो आप कहेंगे कि सर इसका सेकंड पार्ट क्या है. सेकंड पार्ट बच्चों ये है जो अक्सर आप पढ़ते भी रहते हैं, इसमें आप कंफ्यूज कम होते हैं, इसमें कंफ्यूज होते हैं. किस तरह अगर ये 4.25 हो, इस तरह लिखा हो, अगर आपको दो राउंड ऑफ करके दो सिग्निफिकेंट फिगर्स रखने हैं, तो अब अगर देखिए कि जिस डिजिट को हमने ड्रॉप करना है वो है तो 5 लेकिन फॉलोड बाय 0 है, कोई भी डिजिट नॉन जीरो नहीं लिखा हुआ, तो इट मीन्स 0 तो है. अगर 0 लिखा हो फिर आगे दूसरे डिजिट्स हो, फिर भी आप कह सकते हैं कि फॉलोड बाय 0 है. अगर ना लिखे हो तो फिर भी आप कह सकते हैं कि फॉलोड बाय 0 है. तो जब भी जिस डिजिट को ड्रॉप करना है वो 5 हो लेकिन फॉलोड बाय 0 हो, फॉलोड बाय 0 हो, तो यू हैव टू सी द रिटेन डिजिट. अब आपको देखना होता है कि रिटेन डिजिट इधर इवन आर ऑड. अगर इवन है तो सिंपली ड्रॉप इट, 4.2 लिख लें. अगर यहाँ पे सपोज अगेन 5 होता, 3 होता या 1 होता, यानी कि कोई ना कोई ऑड डिजिट होता, तो देन यू हैव टू एड 1 इन, यानी कि यहाँ पे ऑड आ गया तो इसमें 1 ऐड करेंगे तो ये 4.6 लिखेंगे. आई होप के देखा आपने कि ये लिटिल बिट कंफ्यूज रूल है. तो इसमें कंफ्यूजन आपको होती है, गलतियां आप करते हैं अक्सर, तो मैंने यहाँ पे स्लो होकर आपको समझाया कि इसमें भी इंटरनेशनली दो रूल्स हैं कि इफ द डिजिट टू बी ड्रॉप इज 5 बट फॉलोड बाय नॉन जीरो, देन यू हैव टू एड 1 इनटू द रिटेन डिजिट. फिर आप नहीं देखेंगे कि ये इवन है या ऑड है, 1 ऐड करना है. इफ 5 इज टू बी ड्रॉप बट फॉलोड बाय 0 हो, तो फिर आपको देखना होता है कि यहाँ इवन है या ऑड है. अगर ये ऑड है तो 1 ऐड होगा, अगर ये इवन होता तो सिंपली ड्रॉप इट. तो आई होप कि ये सारे रूल्स भी आप समझ गए होंगे. तो हमने फर्स्ट चैप्टर को अच्छी तरह से क्लियर कर लिया है मेरे ख्याल से. इस पर प्रैक्टिस कीजिए, जो भी सवाल हो तो कमेंट्स में यहाँ लिखा कीजिए. हम इस कॉलेज के कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से जो चैनल है, इन कई कमेंट्स में ही आपको जवाब देते रहेंगे. आई होप यू विल कंटिन्यू स्टडिंग एट योर होम्स. स्टे ब्लेस्ड. नेक्स्ट टाइम वी विल स्टार्ट द सेकेंड चैप्टर. यस, वेरी इंपॉर्टेंट वन, स्केलर्स एंड वेक्टर्स. सी यू अगेन. अल्लाह हाफिज़.